तो गाइस दुकान वाले ये निखार रखा है मशीन। तो गाइस आज बताते हैं हम ये कैसे निखारते हैं। तो गाइस वीडियो शुरू होने से पहले लाइक करें, फॉलो करें। तो गाइस अब देखो हमने सारा तो लोगों को बता रखा है कैसे कैसे निखारते हैं मशीन। ये जो ये पुरानी मशीन आती है इनके पास, ये निखारते कैसे है। तो गाइस अब देखो लाइक करें, फॉलो करें। तो गाइस पूरी वीडियो में हम बताएंगे तुम्हें। तो गाइस पूरी वीडियो देख के स्किप ना करें। तो गाइस नमक का तेजाब होता है, नमक के तेजाब से धो लेना है। अब देखो गाइस चारों तरफ मार देनी है तुम्हें मशीन पे। जब भी तो गाइस थोड़ा सा ब्रश टाइट लगा के टाइट घिसट के लगा लेना है जहाँ जहाँ मैल होगा। तो गाइस वहाँ से घिस लेना है, जैसे कहीं भी मैल होगा तो गाइस वहाँ दम इससे ब्रश से घिस लेनी है। तो गाइस कपड़े बचा के रहना है। तो गाइस अन्य नमक का तेजाब कहीं भी गिर गया तो गाइस वो मासी काट देगा कपड़े। तो गाइस कपड़े बचा के रहना है। तो गाइस इसमें 10-15 मिनट रोक देने हैं। तो गाइस जहाँ भी तुम्हारे कूड़ा दिख रहा है, तुम्हें मैल दिख रहा है, ज़्यादा उतर रहा नहीं है, तो गाइस मासी को रोक के ब्रश मार रहे टाइट करके यही तेजाब रगड़े इस पे बढ़िया तो रो। तो गाइस अब हम चारों तरफ भी रगड़ देंगे तेजाब। तो गाइस देखो तेजाब चारों तरफ रगड़ना है, जहाँ भी तुम्हें बता रहा हूँ मैं, टाइट तो मारना है ब्रश। तो गाइस जितना हम सरफ घोल के रख देते हैं तो गाइस सरफ इतना फूल जाएगा। तो गाइस सरफ घोल दिया है हमने। तो गाइस अब हम मारते हैं हम सरफ इस पे। सरफ और ब्रश लेना है कपड़े धोने का। तो गाइस इस पे जहाँ जहाँ तुमने तेजाब लगाया तेजाब पे पानी नहीं डालना है। तो गाइस उस पे ही तेजाब पे रगड़ने ला है। कभी तेजाब पे तुम पानी डाल लो तो गाइस सरफ उस पे ही पानी से सरफ से घोल के उसे तेजाब भी घुलेगा गाइस। जब ये तेजाब मारेगा इसे मैल को तो गाइस सारी को मशीन को धोनी है बढ़िया तरह। तो गाइस अब हमारी मशीन धुल गया। तो गाइस देखो निखार कैसे आता है मशीन में। तो गाइस देखो तुम निखार कैसे है। तो गाइस चारों तरफ से बेहतरीन ऐसी निखार ला दिया हमने मशीन पे बहुत बढ़िया तरह। तो गाइस वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, फॉलो करें। गाइस कमेंट में बताएं तुम्हारी मशीन साफ़ हुई या नहीं। तो गाइस फिर मुझे कमेंट करोगे तो मैं बताऊँगा तुम्हें और तरीका। तुम्हें गाइस कमेंट करके हमें बताएं। तो गाइस फॉलो करें, लाइक करें, कमेंट करें। Am I the only one?